आज इलॉन मस्क दुनिया का सबसे अमीर आदमी है। वो एक टाइम पर अपनी फैक्ट्री के फ्लोर्स पर सोता था। बैंकरप्ट होने के बाद भी उसने हार नहीं मानी। इलॉन ने जब टेस्ला स्टार्ट किया था, लोग उस पर हंसते थे। टेस्ला के पास पैसे खत्म हो चुके थे, इन्वेस्टर्स ने कंपनी को छोड़ दिया था और मीडिया ने तो यहाँ तक लिख दिया कि टेस्ला का फ्यूचर खत्म हो चुका है। लेकिन इलॉन मस्क रुके नहीं। उन्होंने अपनी सारी सेविंग्स कंपनी में इन्वेस्ट कर दी। वो आज भी यही कहते हैं कि अगर तुम्हें अपनी जिंदगी में कुछ करना है तो तुम्हें खुद पर और अपने विजन पर सबसे ज्यादा भरोसा होना चाहिए। और आज वही टेस्ला दुनिया की मोस्ट वैल्यूएबल कार कंपनी है और इलॉन मस्क दुनिया के सबसे अमीर इंसान है। सक्सेस उन्हें ही मिलती है जो तब तक मेहनत करते हैं जब तक उन्हें वो चीज नहीं मिल जाती।